जी वालेकुम अस्सलाम टू ऑल व्यूअर्स। एक बार फिर से अपने सारे प्यारे व्यूअर्स को हायर स्टोर में वेलकम करते हैं। हायर कंपनी के जी इस वक्त हमारे पास तरह तरह के जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है यहाँ पे हायर स्टोर के ऊपर अवेलेबल है। इस वक्त जो हम आपको रिव्यू कराने लगे हैं वो कराने लगे जी आपको हायर कंपनी का जो टॉप लोड वॉशिंग मशीन है, इसका हम आपको रिव्यू कराने लगे। और इसके अंदर मॉडल इसमें हमारे पास 15 kg में भी अवेलेबल है, 13 kg में भी अवेलेबल है, 8.5 kg में भी अवेलेबल है, 11 kg में भी अवेलेबल है। सारे जो स्टॉक है वो यहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं, इसको आप यहाँ पे आके देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे HWM 150 B699 एसेट्स है जो 1,15,000 रुपए का यहाँ पे इसकी जो कोट प्राइस है। ये तकरीबन 15 kg में यहाँ पे ये डिस्प्ले के ऊपर अवेलेबल है, इसको आप चेक कर सकते हैं। अंदर से भी आप इसकी जो ड्रम है उसकी क्वालिटी भी आप चेक कर सकते हैं। डिटर्जेंट और शॉर्पनर के लिए अलग अलग इसके अंदर कंपार्टमेंट कंपनी आपको दे रही है। लिक्विड डिटर्जेंट या शॉर्पनर भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। बेसिक जो इसके अंदर फंक्शन है वो सामने आपको इसमें नज़र आ रहे हैं। चाइल्ड लॉक होने के साथ साथ एयर ड्राई का फंक्शन भी है। बाकी जो इसके फंक्शन है किसी भी उसके ऊपर आप सिलेक्ट करके उसको यूज़ कर सकते हैं। डायरेक्ट मोशन है, ठीक है जी, DD टेक्नोलॉजी इसको कहा जा सकता है। डायरेक्ट ड्राइव भी इसको कहते हैं या डायरेक्ट मोशन भी उसको कहा जा सकता है। AI स्मार्ट जो टेक्नोलॉजी है वो भी इसके अंदर यूज़ हुई है। 10 साल मोटर की, बाकी 4 साल इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की पूरी वारंटी के साथ 1,15,000 रुपए का यहाँ पे अवेलेबल है। नॉइस कंट्रोल इसका बड़ा ज़बरदस्त है। एनर्जी सेविंग 40% प्लस है। ये डीप लीड होने के साथ साथ प्रोफेशनल फ्री इंस्टॉलेशन भी कंपनी आपको ऑफर इसके अंदर कर रही है। इसी के अंदर अगर हम 13 kg की बात करें, 13 kg सेम यही मॉडल 130 B699 एसेट ये भी डिस्प्ले के ऊपर मौजूद है। इसके भी वही फंक्शन है जो आपको 15 kg में मिल रहा है। ये भी डायरेक्ट मोशन है। स्मार्ट AI टेक्नोलॉजी होने के साथ साथ सारे फंक्शन इसके अंदर अवेलेबल है। यहाँ से आप उसको देख सकते हैं। इसका भी टब देख सकते हैं। 13 kg वाला भी बेहतरीन वो है। ये रेड गार्ड इसका भी इसके अंदर अवेलेबल है। नीचे से उसको आप जब लगाते हैं तो अंदर से रेट वगैरह, चूहे वगैरह, तारे वगैरह काटने से इसको बचाती है। DM डायरेक्ट मोशन टेक्नोलॉजी, DM इन्वर्टर मोटर, लेस नाइस बेटर लाइफ, उसका भी वही हिसाब है। 40% एनर्जी सेविंग होने के साथ साथ इसकी भी कंपनी आपको फ्री इंस्टॉलेशन ऑफर कर रही है। 1,05,000 रुपए का डिस्प्ले कवर यहाँ पे अवेलेबल है, इसको भी आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। इसी के अंदर अगर आप 11 kg लेना चाहेंगे तो 110 B688 एसेट 85,000 का यहाँ पे हायर स्टोर के ऊपर मेंशन है। इसकी अगर आप टब का जो साइज़ है वो देखना चाहते हैं तो इसका टब का साइज़ फिर उस हिसाब से। इसके अंदर भी रेड गार्ड होने के साथ साथ डायरेक्ट मोशन टेक्नोलॉजी जो इन्वर्टर मोटर है वो कंपनी इसके अंदर आपको ऑफर कर रही है। इसका भी ऑटो रिस्टार्ट होने के साथ साथ स्मार्ट AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू, सेंसर्स के थ्रू ये भी कंट्रोल होता है। इसकी भी वारंटी गारंटी सेम है। इसके ऊपर भी कंपनी आपको फ्री इंस्टॉलेशन ऑफर कर रही है 85,000 का। इसको भी आप यहाँ पे आके देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। इसी के अंदर 13 kg 130 688 सेट भी यहाँ पे अवेलेबल है। इसको भी आप आके देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। इसका भी टब देख सकते हैं। इसको खोल के अगर आप उसको देखते हैं अंदर से इसका टब आपको नज़र आ रहा है। इसके अंदर भी फंक्शन फीचर तकरीबन वन टच सोल्यूशन होने के साथ साथ हर तरह का फंक्शन प्रोग्राम इसके अंदर अवेलेबल है। ये भी ऑटो रिस्टार्ट होने के साथ साथ स्मार्ट AI फंक्शन के साथ, ये भी फ्री इंस्टॉलेशन के साथ 88,000 का कंपनी आपको यहाँ पे ऑफर कर रही है। इसी के अंदर अगर 11 kg लेंगे 110 688 82,000 का कंपनी आपको यहाँ पे ऑफर कर रही है। इसके अंदर भी फंक्शन फीचर वही है, खाली जो इसका साइज़ होगा वो थोड़ा सा मजीद उसको छोटा कर दिया, 11 kg कर दिया है। इसके ऊपर भी कंपनी आपको 10 साल मोटर, 3 साल इलेक्ट्रिकल पार्ट या जो PCB कार्ड है उसकी वारंटी दे रही है, 1 ईयर पार्ट्स की वारंटी दे रही है। इसके ऊपर भी जो फ्री इंस्टॉलेशन है कंपनी आपको इसमें ऑफर कर रही है। इसके साथ साथ इसी के साथ जी अगर आपको 10 kg में चाहिए तो 10 kg में 100 1269 S6
ये भी अवेलेबल है। अब इसके थोड़े से जो फंक्शन है या जो डिस्प्ले वो चेंज हो गया, इसका डिस्प्ले आगे की तरफ कर दिया। उसका जो डिस्प्ले था वो बैक साइड के ऊपर था, ये इसका डिस्प्ले थोड़ा सा आगे आ गया और इको वॉश टेक्नोलॉजी इसके अंदर आ गई है। स्मार्ट एआई इसी के अंदर मौजूद है। बाकी भी जो इसके फंक्शन है वो तो उसके अंदर फंक्शन की तादाद तकरीबन 12 थी, इसके अंदर 8 है। अंदर से इसके भी आप चेक कर सकते हैं, टब को चेक कर सकते हैं। और जो इसका लिड है ये प्लास्टिक का कर दिया है, वो ग्लास का था, तो ये फर्क डालते हुए ये 61,000 का 11269 S6 यहाँ पे डिस्प्ले को अवेलेबल है। इसको भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ जी 90826 HWM 90826E 9 kg में इसके भी पैनल जो है वो फ्रंट वाली साइड पे है, इसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके ऊपर भी कंपनी फ्री इंस्टॉलेशन आपको ऑफर कर रही है। 65,000 का यहाँ पे डिस्प्ले के ऊपर ये भी मेंशन है। इसके सारे जो रिव्यूज़ है वो हमारे ऑलरेडी चैनलों के ऊपर नज़र आ रहे हैं। इसके फंक्शन फीचर के बारे में कंप्लीट रिव्यूज़ अवेलेबल है, वो भी आप चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर इसी के अंदर 9 के बजाय 10 kg लेंगे 100-824 भी अवेलेबल है, उन्हीं फंक्शन के साथ, उन्हीं फंक्शन उन्हीं फीचर्स के साथ वही वारंटी होगी, सिर्फ साइज़ थोड़ा सा बढ़ जाएगा। ये होगा जी 10 kg का, वो था 9 kg का। ये 69,000 का यहाँ पे डिस्प्ले अवेलेबल है, इसको भी आप आके चेक कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। इसी के अंदर अगर आप 15 kg लेंगे सेम मॉडल में 826 सीरीज़ में, तो HWM 150 826 S6 ये मज़ीद बड़ा हो जाएगा। 15 kg का यहाँ पे ये डिस्प्ले के ऊपर हमारे पास अवेलेबल है, इसको आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसका जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है। इसके अंदर भी जो टेक्नोलॉजी है वो AI के थ्रू, ये डायरेक्ट मोशन मोटर के साथ नहीं है, ये सस्ता वो है बायोनिक फिल्टर होने के साथ साथ स्मार्ट AI, वाइड वोल्टेज रेंज होने के साथ साथ इसके अंदर भी कंपनी फ्री इंस्टॉलेशन आपको ऑफर कर रही है। 91,000 का इस वक्त ये भी हमारे पास डिस्प्ले के ऊपर अवेलेबल है, इसको भी आप यहाँ पे आके खरीद सकते हैं। इसके साथ साथ जी 100-316 ये भी इनका एक बेसिक मॉडल है या बेसिक सीरीज है, फ्रेश एयर सिस्टम के साथ ये भी इन्होंने लॉन्च कर दिया है। इसके अंदर भी DM मोटर अवेलेबल नहीं है, डायरेक्ट एनर्जी सेवर मोटर है, पावर वॉश होने के साथ साथ ABP सिस्टम है, स्मार्ट AI इसके अंदर भी कंपनी आपको दे रही है, चाइल्ड लॉक वगैरह और जो स्पेसिफिक इसके प्रोग्राम है चलाने के लिए वो सारे इसके अंदर मौजूद है। इसके अंदर भी फ्री इंस्टॉलेशन आपको कंपनी दे रही है। हाइजीनिक एंड एंटी बैक्टीरिया जो गार्ड है वो इसके अंदर है, मॉइस्चर रिमूवल इसके अंदर भी दे रहे, ऑडोर रिमूवल भी इसके अंदर आपको मिल रहा है। और इसके साथ साथ इसकी अगर प्राइस की बात करें तो 74,000 का 74,000 रुपये का, इसको भी आप हायर स्टोर के ऊपर आके देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। इसके साथ साथ जी अगर आपको उसी 100 के अंदर आपको चाहिए थोड़ा सा उसको साइज़ बढ़ाते हैं, तकरीबन ये दोनों सेम उसके साथ है, सेम उसका मॉडल है, सेम ही चीज़ है, तो तकरीबन इसके साथ नीचे उन्होंने ओपेयर लगाया हुआ है तो थोड़ा सा उसको उठाया हुआ है। मॉडल के हिसाब से ये तकरीबन सेम है, कोई वो उसके अंदर फ़र्क नहीं है। ये पेयर्स के साथ आया हुआ है तो तकरीबन 2000 का इसका वो फ़र्क पड़ रहा है। बेसिक जो प्राइस का ये 76,000 का यहाँ पे मेंशन है। इसके साथ साथ इसी के अंदर अगर आप 12 kg लेंगे तो वो भी अवेलेबल है, सेम मॉडल सेम फीचर के साथ, सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर अपना जो साइज़ का फ़र्क है वो पड़ेगा और इसके अंदर जो प्राइस का फ़र्क पड़ेगा वो तकरीबन ये 90,000 का यहाँ पर डिस्प्ले को मेंशन है, इसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये भी 316 S6 सीरीज़ का है, वही फंक्शन वही फीचर इसके अंदर भी अवेलेबल है। ये थे जी हमारे पास अवेलेबल यहाँ पे डिस्प्ले के ऊपर जो मॉडल्स है उसके हवाले से, फ्रंट लोड के हवाले से नहीं, टॉप लोड के हवाले से सारे मॉडल आपको प्राइसेस समेत कोट कर दिए। डायरेक्ट आके यहाँ पे हायर स्टोर के ऊपर आके भी इनको देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसको अपने घर मंगवाना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है, इसके ऊपर आप रब्ता करके अपने घर इसको मंगवा सकते हैं।